चिड़िया पर कविता। कौन सिखाता है चिड़ियों को ची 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 करना? कौन सिखाता फुदक फुदक कर उनको चलना फिरना? कौन सिखाता फुर से उड़ना, दाने चुग चुग खाना? कौन सिखाता तिनके ला ला कर घोंसले बनाना? कुदरत का ये खेल वही हम सबको सब कुछ देती, किंतु नहीं बदले में हमसे वे कुछ भी है लेती।